ये है कुदरत का दिया हुआ असली कीटनाशक, बिना किसी केमिकल के। ये पेड़ों में लगे फंगस को खाता है और खाता ही चला जाता है। लेकिन इंसानों ने आज तमाम तरह के केमिकल्स का इस्तेमाल करके कुदरत के दिए हुए इस नेचुरल कीटनाशक को लगभग ख़त्म कर दिया है। ये है छोटी, नन्ही, खूबसूरत लेडी बग।